تضيء بنور رأى الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه لهدي الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له أو صدقة جارية أو كما قال صلى الله عليه وسلم. اس علاقے میں 30 سال حضرت مولانا رمضان صاحب رحمۃ اللہ علیہ جن کو ہم کہنے پر مجبور ہیں انہوں نے بڑی دی جمعی کے ساتھ اور حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے تعلیمی اور دینی بیداری کا اہم ترین فریضہ انجام دیا. مولانا کا تعلق جلگاؤں سے تھا اور جلگاؤں شاید یہاں سے تقریباً 800-450 کلومیٹر کی دوری پر ہے. مولانا رمضان صاحب کا یہ اچانک حادثہ بہرحال اس علاقے کے لیے اور اس مدرسے کے لیے خاص طور پر ایک عظیم حادثہ ہے. مولانا کو میں بچپن سے جانتا تھا اس لیے کہ ہم جب حفظ پورا کر کر عربی اول میں ہم گئے اس وقت ہم اول یا دوم میں تھے اور مولانا کی وہاں سے فراغت ہوئی. تو تعلیم کے زمانے میں جب بھی کوئی اجلاس کوئی بھی جلسہ یا پروگرام ہوتا تھا مولانا رمضان صاحب کا تقریر میں ضرور نام ہوتا تھا. تو اس لیے سارے طلبہ جتنے بھی ہوتے تھے سب مولانا سے واقف تھے کہ کوئی نہ کوئی جلسے کے پروگرام میں وہ ضرور شرکت کرتے تھے. تو وہیں سے والد صاحب کے ذہن میں بھی وہ بیٹھے کہ اس بندے میں بولنے کی صلاحیت ہے کچھ کرنے کا جذبہ ہے تو یہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کام کرے گا. پپلا میں ادارے کی جب سنگ بنیاد اس کا افتتاح ہوا تو مجھے یاد ہے میری عمر تقریباً 14-15 سال رہی ہوگی والد صاحب مفتی جعفر صاحب کو ساتھ لے کر آئے اور کہا کہ مفتی صاحب کو یہاں پر ادارہ سنبھالنا ہے. لیکن مفتی جعفر صاحب ہمارے بڑی نازک طبیعت کے حامل ہیں تو وہ والد صاحب کو پہلے معذرت کرتے رہے اور پھر اس کے بعد سب یہاں آئے. یہاں آنے کے بعد والد صاحب نے اعلان بھی کر دیا کہ بھئی یہ ذمہ دار ہوں گے. لیکن مفتی صاحب نے بعد میں کہا کہ حضرت میرے سے یہ نہیں بنے گا نظامت کا کام, آپ مجھے واپس عکل کو لے جاؤ تو اچھا ہے. تو پھر والد صاحب نے کہا کہ بھئی ٹھیک ہے لا اکراہ فی الدین, زبردستی ہم آپ کو کیوں رکھیں گے یہاں پر اگر آپ کا منشا نہیں ہے. تو پھر مولانا رمضان صاحب کو والد صاحب نے یہاں پر بھیجا اور انہوں نے اس دن سے لے کر آج تک ادارے کو الحمدللہ سنبھالا اور اس پورے علاقے میں آپ نے پورے جد و جہد اور محنت کے ساتھ رات دن ایک کر کر بڑی خدمت انجام دی. انسان کب جاتا ہے اور کیسے جاتا ہے یہ اہم نہیں, انسان اپنے پیچھے کیا چھوڑ کر جاتا ہے یہ اہم. موت تو ہر انسان کو اسی وقت آتی ہے جب اس کا مقدر میں لکھی ہے. قرآن کریم کی آیت کریمہ میں نے پڑھی, اس میں اللہ نے یہی کہا اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون, کہ جب موت کا وقت آ جاتا ہے تو ایک سیکنڈ بھی آگے پیچھے نہیں ہوتا ہے. جس کی موت کا وقت جب لکھا ہے اسے اس دنیا سے جانا ہی ہے, کوئی اپنے ایک منٹ کو بھی آگے پیچھے نہیں کر سکتا ہے. انسان جب ماں کی پیٹ میں جب اس کے روح ڈالی جاتی ہے
उसी वक्त इंसान के सिलसिले में ये फैसला कर दिया जाता है कि ये दुनिया में कितना जिएगा। हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब फरिश्ता आता है, जब बच्चा 120 दिन का होता है यानी 4 महीने का होता है, तो जान डालने के लिए फरिश्ता आता है, तो वो फरिश्ता अल्लाह से पूछता है कि अल्लाह इसकी उम्र कितनी होगी, अभी तो जान नहीं डाली, उससे पहले उसकी जिंदगी और उसकी मौत, यानी ये पैदा होगा और पैदा होने के बाद कितना जिंदा रहेगा, वो लिख दिया जाता है। तो उसे कह दिया जाता है कि भाई इतने साल इनकी उम्र होगी, इतने बजकर इतने मिनट और इतने सेकंड पर उनको इस दुनिया से वापस आना होगा, अभी जान नहीं पड़ी, उससे पहले अल्लाह के यहां से फैसला होता है। फिर पूछा जाता है कि ये सईद होगा या शकी होगा, नेकबख्त होगा या नेकबख्त नहीं होगा, तो अल्लाह फरमाते हैं उस हिसाब से फिर उसके बारे में फैसला किया जाता है कि भाई ये नेकबख्त होगा। और फिर उसके बाद उसकी रोजी कैसी होगी वो लिख दिया जाता है। तो ये 3 चीजें इंसान की जान पड़ने से पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत उसका फैसला करता है, और यही इंसान की जिंदगी में तीनों अहम चीज होती है। तो मौत और हयात तो अल्लाह के कब्जे कुदरत में है। दुनिया में आज तक ना कोई अपने मनसब, अपनी इज्जत और अपने माल से मौत को टाल सका है और न कयामत तक टाल सकता है। कुरान करीम में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में बयान किया, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप ही को मौत आने वाली है तो क्या वो लोग बाकी रहेंगे। यानी अगर इस दुनिया में किसी को हमेशा जीने का हक अल्लाह देता तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देता, मगर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 63 साल की जिंदगी मिली और उस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया से जाना पड़ा, इसलिए कि ये दुनिया में अल्लाह ने निजाम बनाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। तो यहां पर कोई नहीं रह सकता है, हर शख्स को इस दुनिया से जाना है, मगर इंसान क्या अपने पीछे छोड़ कर जाता है, ये सबसे बड़ी अहमियत का हामिल है। हजरत सहाबा में भी कुछ सहाबा ऐसे थे जो जवानी की उम्र में इस दुनिया से रुखसत हो गए। हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अभी 4-5 महीने पहले उनके मजार पर जाना हुआ, उर्दुन में उनका मजार है फलस्तीन के पास। तो हजरत मुआज़ बिन जबल की उम्र कितनी हुई, मुश्किल से 35 साल। कितनी साल उम्र हुई, 35 साल। हजरत मुआज़ बिन जबल की कब्र पर पहुंचे हम तो अजीब कैफियत तारीफ हुई, इसलिए कि बड़े जलील कद्र सहाबी थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सिलसिले में इरशाद फरमाया, अअलमुहुम बिल हलाल वल हराम मुआज़ इब्न जबलिन, के सहाबा में सबसे ज्यादा हलाल और हराम को जानने वाले कौन है, मुआज़ इब्न जबल। कितने बड़े सहाबी, अभी वही नाजिल हो रही है, अभी तो शरीयत को गोया के मुदव्वन किया जा रहा है। उस जमाने में हजरत मुआज़ बिन जबल की उम्र मुश्किल से 18 साल की, कान अशाबन उनकी सीरत निगारों ने लिखा है, कितने साल की उम्र थी, 18 साल। और 18 साल की उम्र में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अअलमुहुम बिल हलाल वल हराम मुआज़ इब्न जबल, कि सबसे ज्यादा हलाल और हराम का जानने वाला अगर मेरे सहाबा में कोई है तो वो कौन है, मुआज़ इब्न जबल। आपने उनको फकीह होने का सर्टिफिकेट दिया, आपने उनको मुफ्ती और आलिम होने का सर्टिफिकेट अता फरमाया। हज़रत मुआज़ बिन जबल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के बाद, हजरत अबू बकर के जमाने में, फिर उसके बाद हजरत उमर के जमाने में, और हजरत उमर के जमाने में जैसे हमारे जमाने में कोरोना आया, ऐसे ही उस जमाने में भी एक बीमारी आई थी, ताऊन अमवास। उस ताऊन अमवास में आपका इंतकाल हो गया, उसमें आप शहीद हो गए। हजरत मुआज़ बिन जबल की कब्र पर पहुंचे तो वहां पर देखा कि 3 कब्रें हैं, तो वहां पर लिखा हुआ था कि हजरत मुआज़ बिन जबल की मजार है, उसके बाजू में उनकी अहलिया की और उसके बाद उनके बेटे की, 1 या 2 कब्रें, 4 कब्रें थी गालिबन। कहा ये सब के सब ताऊन अमवास में एक साथ इनका इंतकाल हो गया। तो 33 साल की उम्र में इस दुनिया से चले गए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला को जब इसकी इत्तला दी गई तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ज़ारो क़तार रोने लगे। लोगों ने पूछा क्यों, तो कहा कि इस उम्मत का सबसे बड़ा फकीह इस दुनिया से रुख्सत हो गया। तो उन्होंने सिर्फ 33 साल की उम्र पाई, मगर अपने पीछे बहुत सारे लोगों को दीन सिखाया, इसलिए कि वो मुआज़ बिन जबल वहां पर क्यों गए थे,
वहां पर कोई तिजारत करने नहीं गए थे, माज इब्ने जबल मदीने मुनव्वरा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना को छोड़कर कहां पर, मदीना से तकरीबन 1500 से 2000 किलोमीटर दूर जाकर उनका इंतकाल होता है। वो क्यों गए थे? इसलिए कि लोगों को दीन सिखाए, लोगों को क्या सिखाए, दीन सिखाए, और उसी खिदमत में थे और इस दुनिया से क्या हो गए, चले गए। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत मौलाना रमजान साहब के मुकद्दर में 47-48 साल उम्र लिखी थी, मगर अल्हम्दुलिल्लाह आपने अपनी उम्र का बड़ा हिस्सा उम्मत को तालीम के सिलसिले में, दीन सिखाने के सिलसिले में आपने सर्फ किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, इदामत अल इंसान इनकता अमलु, के इंसान जब मर जाता है तो उसका नाम अमाल का सिलसिला बंद कर दिया जाता है, इल्ला मिन सलाह, मगर तीन काम ऐसे होते हैं कि अगर वो कर जाता है तो इस सूरत में उसका नाम आमाल ये क्या होता रहता है, जारी रहता है। कहा वो क्या? सबसे पहले हुजूर ने फरमाया इल्म युन्तफा भी, कि इल्म हो और उसने किसी को इल्म सिखा दिया हो, वो लोग उससे फायदा उठा रहे हैं, तो कहा कि उस जिसने उनसे सीखा, फिर उसने दूसरे से सीखा, उसने तीसरे से सीखा, कयामत तक ये सिलसिला चलता रहेगा और उस सिखाने वाले को उसका अजर व सवाब मिलता रहेगा। आज ही इत्तेफाक से मजमून पढ़ रहा था मैं, तो उसमें इमाम अब्दुर्रहमान अलजौजी, वो इब्नुल कय्यिम अलजौजी ने अब्दुर्रहमान अलजौजी के हवाले से जिक्र किया कि वो कहते हैं कि अगर कोई इंसान ये चाहता है कि दुनिया में ऐसा अमल कर जाए कि उसके मरने के बाद उसका अजर उसको मिलता रहे, तो कहा उसका सबसे बेहतरीन रास्ता ये है कि वो इल्म सीखे और फिर उसके बाद कुछ लोगों को इल्म सिखा दे, कहा कयामत तक के उसका अमल क्या होता रहेगा, जारी रहेगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, तो माशाल्लाह मौलाना रमजान साहब ने यहां पर रहकर इस इदारे को परवान चढ़ाया। तो मैंने मौलाना रफत साहब से कहा था कि तो माशाल्लाह बताया कि तकरीबन 300 तलबा ने हिफ्ज मुकम्मल किया इदारे से, और तकरीबन 1800 तलबा ने दीनियात का कोर्स मुकम्मल किया। इसी तरीके से मोमिना कोर्स से तकरीबन 1100 बच्चियों ने मोमिना कोर्स मुकम्मल किया। इसी तरह से तकरीबन 400 तलबा ने 10वीं पास किया हिफ्ज वगैरह के साथ में, 100 के करीब तलबा ने 12वीं पास किया, और मकातिब में 6000 तलबा ने कुरान करीम का नाजरा मुकम्मल किया। तो ये तकरीबन 10 से 15 हजार लोग जिन्होंने इल्म हासिल किया, ये सारा के सारा इनके पढ़ने का सवाब उनको क्या होता रहेगा, ये है इल्म युन्तफा बिह, कि वो इल्म जिससे फायदा उठाया जाता रहे। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें भी जिंदगी अता फरमाई। इस जिंदगी से ये मालूम होता है कि मौत कहकर नहीं आती है, मौत तो बगैर कहे आती है, ये नहीं देखती है कि कौन जवान है, बच्चा है, बूढ़ा है, नहीं, जरूरी नहीं है कि बुढ़ापे में मौत आए। आजकल हम ये समझ बैठे हैं कि मौत कब होती है, बुढ़ापे में आती है, जरूरी नहीं है, मौत कभी भी इंसान को आ सकती है। इसलिए इंसान को अपनी मौत के लिए हमेशा क्या होता होना चाहिए, तैयार रहना चाहिए कि किसी भी वक्त आ जाए, लेकिन वो नेकी के साथ, भलाई के साथ इस दुनिया से रुखसत हो, ये बहुत अहम है। और मौलाना ने माशाल्लाह इस इलाके में, मैं समझता हूँ तकरीबन 200-300 मस्जिदें बनाई होगी मौलाना के जरिए से बनी। तो हदीस में आता है कि अगर कोई आदमी चिड़िया के घोंसले के बराबर भी मस्जिद बनाए तो उसका उसको अजर मिलेगा। तो हमारे शारहीन कहते हैं कि इसका क्या मतलब, चिड़िया के घोंसले के बराबर मस्जिद बनाएगा तो उसमें कौन जाके नमाज पढ़ेगा उतनी छोटी सी मस्जिद में। कहा इसका मतलब ये है कि अगर कोई आदमी उसकी इतनी हैसियत है कि वो एक ईंट अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह का घर बन रहा है वहां दे सकता है, तो वो एक ईंट भी अगर वो देगा तो अल्लाह जन्नत में उसको उसके बदले में पूरा घर अता फरमाएगा। मन बना बैतन बना अल्लाहु लहु बैतन फिल जन्नत, कि जो मस्जिद बनाएगा उसके लिए घर होगा। तो कहा थोड़ा सा भी ताउन करेगा, तो जब इतना सा ताउन करने वाले को अल्लाह पूरा घर देगा, तो जिन लोगों ने, मौलाना ने माशाल्लाह 200-300-400 मस्जिदों के बनाने में पूरी जिम्मेदारी के साथ उसको अदा किया, तो जाहिर सी बात है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनके लिए कितने घर बना रखे होंगे। तो इसलिए हम सब के लिए ये मुख्तसर सी जिंदगी हम सब के लिए नसीहत है कि हम ऐसे काम कर जाएं इस दुनिया से कि हमारे जाने के बाद हमारा नामे आमाल ये क्या रहे, उसमें नेकियां चलती रहे। और उसके लिए हम मुसलमान हैं, मुसलमान ये मौत और हयात पर यकीन रखता है, इसलिए
मुसलमान, ये जाहिर सी बात है कि इनकी मौत ये हमारे लिए भी, जामिया के पूरे पूरे इंतजामिया के लिए, हम सब जितने भी हमारे जामिया के मुतालिकीन हैं उन सब के लिए, जितना उनके घर वालों के लिए ये गम का बाइस और हुज्न का बाइस है, हम सब के लिए हुज्न का बाइस है। लेकिन बहरहाल इसको कोई टाल नहीं सकता है, किसी में ताकत आज तक की दुनिया में कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ जिसने मौत को क्या किया हो, टाल दिया हो। अभी कल हमारे साथ मेहमान थे, आज सुबह बता रहे थे कि एक बहुत मालदार औरत बीमारी में मुब्तला हुई और अपने खूब सारे पैसे लेकर वह क्या हुई, अस्पताल में पहुंची और कहा कि ये मेरे पास लाखों करोड़ों जितने भी रुपए सब तुमको दिया, बस तुम मुझे अच्छा कर दो। तो उन्होंने रिपोर्ट निकाली और उसके बाद कहा कि भाई आप नहीं बच सकते हैं, आपकी जिंदगी दो चार दिन की जिंदगी है। तो उसने वो पैसे लिए और पूरे के पूरे पैसे वहीं हॉस्पिटल में फेंक दिए और कहा जब ये पैसे मेरी जान नहीं बचा सकते हैं, मुझे अच्छा नहीं कर सकते, तो ये दौलत किस काम की मेरे, ये दौलत मेरे किस काम की। तो हम हमारे यहां पर मुसलमान इस चीज को नहीं सोचता है कि भाई जिंदा रहना है। मुसलमान हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु के सिलसिले में आता है कि जब हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल होने लगा तो हजरत अबू हुरैरा हंसने लगे, इर्द गिर्द लोग रोने लगे। तो किसी ने कहा या अबा हुरैरा, ये अबू हुरैरा आप ये हंस रहे हैं, क्यों हंस रहे हैं? तो हजरत अबू हुरैरा ने हंसते हुए कहा कि अल मौत जसरुन युसिलुल हबीब इलल हबीब, कहा मैं मुसलमान हूं, मैं मोमिन हूं, अल्लाह ने मुझे ईमान दिया है, मैं थोड़ी मौत से डरता हूं। कहा मौत तो बड़ा तोहफा है। कहा क्यों? कहा मौत तो एक पुल है जो हबीब को हबीब से मिलाता है, जो हबीब को हबीब से मिलाता है। कहा कि मौत मरने के बाद तो अल्लाह के पास जाना है और अल्लाह ही से तो मोहब्बत के लिए इस दुनिया में हम पैदा हुए, अल्लाह को राजी करने के लिए इस दुनिया में पैदा हुए। उनके अमाल ऐसे थे, कहा कि अभी अभी इंतकाल होगा और थोड़ी देर के बाद जाकर वहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात होगी, अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु से और उमर से मुलाकात होगी और अल्लाह के दरबार में हाजिरी होगी, इससे तो अच्छी जगह मुझे वहां पर मिलने वाली है। तो मोमिन मौत से नहीं घबराता है, लेकिन कब नहीं घबराता है? जब उसके अमाल ऐसे हो। लेकिन अगर अमाल अच्छे नहीं हो तो फिर इंसान मौत से क्या होता है, घबराता है। वो ये सोचता है कि जितना यहां पर रह जावे उतना ही अच्छा है, इसलिए कि ना नमाज पढ़ी मैंने, ना कुरान पढ़ा मैंने, ना कोई अमाल अच्छे किए मेरे, तो मेरे मरने के बाद तो वहां पर तो अजाब ही मिलने वाला है, उससे बेहतर तो कि यहीं पर पड़े रहे। लेकिन यहां कब तक के पड़ा रहेगा? इसलिए मेरे भाई दोस्तों और बुजुर्गों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अक्सर ज़िक्र हाज़िहिल लज़्ज़ात, कि लज्जतों को खत्म करने वाली और लज्जतों को भुला देने वाली चीज को याद करो। सहाबा ने कुछ पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो क्या चीज है, तो हुज़ूर ने फरमाया कि अल मौत, मौत को याद करो। मौत की कसरत से याद ये इंसान को इबादत की तरफ राजू करती है, मौत को कसरत से याद करना ये इंसान को नेकी की तरफ राजीब करता है। और जहां मौत को इंसान भूल जाता है तो फिर वो इंसान आखिरत की तैयारी नहीं कर सकता है। इसलिए हमारे लिए सबसे अहम मौका यही है कि हम मौलाना के लिए दुआ भी करें और उनके घर वालों के लिए भी दुआ करें कि अल्लाह हम सबको सब्र जमील अता फरमाए, अल्लाह मौलाना को करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। उन्होंने जो अमाल और जो नेकियां पेश की है अल्लाह रब्बुल इज्जत उन सबको कबूल फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको भी उनके नक्श कदम पर दीन के खुलूस और इलाहियत के साथ खिदमत करने की तौफीक मरहमत फरमाए। वाली साहब की तरफ से भी ताजियत पेश करते हैं हम और पूरे जामिया की तरफ से, जामिया के पूरे तलबा और असातिज़ा और इंतजामिया की तरफ से, कि बहरहाल आपने जामिया ही में तालीम हासिल की और जामिया ही के मातहत इदारों में आपने काम किया और खूब अच्छी तरह से काम किया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी इन खिदमात को कबूल फरमाए और उसका बेहतरीन बदला अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें अता फरमाए, उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से बेहतरीन बाग बनाए और अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी बरज़ख की जिंदगी को जन्नत के समा की तरह बना दे और अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको इसी तरीके से दीन के खिदमत में मशगूल रखे और हर तरह की आफत, बला, मुसीबत, आजमाइश और परेशानियों से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए।
اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد المبارك وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا وامرنا واشدد اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انك عفو كريم ملك تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم انك عفو كريم ملك تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا. اللهم من احييته منا فحي على الاسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. اللهم اغفره وارحمه وسكنه في الجنه. اللهم اغفره وارحمه وسكنه في الجنه. اللهم اغفره وارحمه وسكنه في الجنه. اللهم اجعل قبره روضه من رياض الجنه. اللهم اجعل قبره روضه من رياض الجنه. اللهم اجعل قبره روضه من رياض الجنه. اللهم انزل عليه شهاب رحمتك ومنك وفضلك وكرمك واحسانك. اللهم تجاوز عن سيئاتي. اللهم تجاوز عن سيئاتي. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہماری بدعتوں کو بزر فرما. اے مولا کریم عز جلال و اکرام، ہماری کی مغفرت فرما. اللہ مولانا کی خدمات قبول فرما. مولا کریم اے پروردگار عالم، ان کے بچوں کو اور ان کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرما. مولا کریم ہم سب کو ان کا نعمت بدل عطا فرما. اے پروردگار عالم، انہوں نے جو خدمات امت کے لیے اور مسلمانوں کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے پیش کی، اللہ تو اسے قبول فرما لے. اے پروردگار عالم، اے ذل جلال و اکرام، مختصر سے عمر میں بہت کچھ کر گئے ہیں، اے مولا کریم تو اسے قبول فرما لے. جن بچوں نے یہاں پر حفظ کیا، اے مولا کریم اس کا اجر و ثواب ان تک پہنچا دے. اے اللہ جنہوں نے قرآن کیا، اللہ 10,000 سے زیادہ کا مجمع ہے جنہوں نے علم دین کو سیکھا، اے مولا کریم اے اللہ ان سب کے پڑھنے پڑھانے کا اجر انہیں عطا فرما دے. اے پروردگار عالم ہم سب کو بھی اپنی آخرت کی تیاری کی توفیق مدد فرما. اے مولا کریم ہم سب کو بھی دین کی خدمت کے ساتھ پوری زندگی گزارنے کی توفیق رحمت فرما، اخلاص عطا فرما، الہیت عطا فرما. اے پروردگار عالم تو راضی ہو جائے ایسے اعمال کی توفیق رحمت فرما، میری ناراضگی والے اعمال سے حفاظت فرما. اے پروردگار عالم تو ہم پر اپنا خصوصی فضل نازل فرما. اے اللہ ہمارے اس ادارے کو دین دوگنی رات چوگنی ترقیات سے مالا مال فرما. اے پروردگار عالم اے ذل جلال و اکرام، ہمیں جو مانگا عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ عطا فرما، ہم نے اپنے اعتبار سے مانگا تو اپنے شان شان عطا فرما. اے مولا کریم ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. جب اس دنیا سے رحلت ہو رہی ہو، ہماری زبان پر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری ہو جائے، ایسے فیصلے فرما. اے اللہ ہم سب تیری رضا کے طالب ہے، اللہ تو راضی ہو گیا تو بس ہے. مولا کریم نسألک رضاک والجنہ ونعوذ بک من سخطک والنار. اے پروردگار عالم تو ہماری دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ خیر میں قبول فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.